बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, माशाल्लाह 2022 कुर्बानी के बकरे और टोटल माशाल्लाह 40 बकरा है मेरा भाई। जिस भाई को चाहिए 2022 कुर्बानी पे इनको माशाल्लाह आप खिदमत करें और गोट फार्मिंग स्टार्ट करें तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से आपको अच्छी मजदूरी मिलेगी। ये देखें बकरे मेरा भाई, 40 बकरों का सौदा। ऑनलाइन भी चाहिए, आपके घर के दहलीज तक होगा बकरा। अगर आप अल्हम्दुलिल्लाह हमारे फार्म पे आना चाहते हैं, कल आ जाए इंशाल्लाह ताला, मोस्ट वेलकम मेरा भाई। जितनी तादाद में जानवर चाहिए आपको सजावल गोट फार्म पे मिल जाएंगे। तो मेरा भाई 40 बकरा है, इनकी कीमत भी आपको साथ बता देते हैं। ये देखें हाइट लंबाई गुलाबी बकरा, और सारे के सारे खूबसूरत ابلگ में भी हैं, राजन पुरी में भी हैं, प्रिंट शेरा में भी हैं। माशाल्लाह सारे बकरे आप चेक कर सकते हैं, बहुत खूबसूरत। और 2022 कुर्बानी तक इनको माशाल्लाह गोट फार्मिंग पे पालें। इनको अगर छोटी मोटी खुराक भी डालें, वंडा डाल दें, आप इनको तूड़ी डाल दें, चौकर डाल दें, कुछ सी चीज़ कोई भी खुराक डालना चाहते हैं, आराम से ये बकरे उठाएंगे। और डबल हड्डी में माशाल्लाह बहुत अच्छा वज़न करके और आपको अच्छी मजदूरी मिल जाएगी। तो मेरा भाई इस टाइम जो मैं प्राइस आपको दे रहा हूँ 18,500 दे रहा हूँ। और ईद तक ये 60-70 हज़ार की इनकी ज़िंदगी रही, अल्लाह इनकी ज़िंदगी रहे बकरों की। तो इनकी अगर ज़िंदगी रही अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छे बन पड़े तो कम से कम 70 किलो का बकरा बन जाए, 80 किलो का बन जाए तो 60-65 हज़ार कहीं भी नहीं गया मेरा भाई। अभी 30 से 32 केजी बकरा माशाल्लाह ज़िंदा 30 किलो 28 किलो 2 किलो पर होता रहता है। लेकिन अभी अल्हम्दुलिल्लाह आपको जो प्राइस लगाई है मेरा भाई, बिल्कुल सस्ते और इतनी इंतहाई मुनासिब प्राइस लगाई है मेरा भाई। आप चाहें पूरा डीजी खान विज़िट कर लें, आपको इस तरह की प्राइस में बकरे नहीं मिलेंगे। तो मेरा भाई ये ब्लैक में भी हैं। अगर जो भाई कहते हैं यार मौसम में सर्वे नहीं करते, ये वो है, उससे अगर उन भाइयों को मैं बोलूँगा कि अगर इस तरह के बकरे ले लें, आपका फार्म बना पड़ा है, सारी सेटिंग हुई हुई है, आपके पास जानवर नहीं है, तो ये जानवर माशाल्लाह बहुत अच्छे जानवर हैं और बनने वाली चीज़ें मेरा भाई 2022 कुर्बानी तक ये अच्छे तैयार होके आपको अच्छी मजदूरी मिल जाएगी इंशाल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से। बाकी मेहनत होती है, जितना इनको मेहनत करके आप खिलाएँगे उतने ही माशाल्लाह आपके जो ना बकरे बिक जाएंगे आगे। अगर आपका बकरा एक बकरा 100 किलो का भी बनता है, ये देसी बकरे दोगले और ابلگ बकरे, ये जो चीज़ें हैं ना माशाल्लाह अच्छा वज़न करते हैं और अच्छे पैसों में सेल होते हैं। राजनपुरी के बराबर प्राइस में सेल होते हैं अगर अच्छा वज़न बन पड़ा इनका। और बिल्कुल ज़बरदस्त बकरे, 60-70 हज़ार का एक बकरा कहीं भी नहीं गया माशाल्लाह। इसमें ऐसे बकरे जो फिर रहे हैं ना, ऐसे 22-22, 23-23 हज़ार वाले बकरे फिर रहे हैं मेरा भाई। ये होता है लाड़ का सौदा, इंतहाई मुनासिब प्राइस में मिल जाता है मेरा भी सौदा। ये जायज़ प्राइस होती है सारे बकरों के ना, सारा सेट एक साथ होता है तो ये सस्ता मिल जाता है मेरा भाई। ये आपके सामने खुद देख सकते हैं, बहुत प्यारे और ख़ूबसूरत बकरे, खूबसूरत से भी ज़्यादा माशाल्लाह अच्छे हैं। और 2022 कुर्बानी तक इनको जो ना सीज़न लगाएं और गोट फार्मिंग शुरू करें, कुछ ना कुछ माशाल्लाह आपके सर्कस चलता रहेगा ना। जो भी दोस्त ऐसे बैठे हुए परदेश बैठे हुए, कितने सालों से लगाए हुए टाइम, उधर घर आ जाएं, घर बैठ गए बिज़नेस शुरू करें या भाई को बिज़नेस करवाएं, उनको दे दें। इंशाल्लाह ताला अच्छी मजदूरी और अच्छा रिस्क मिलेगा इंशाल्लाह। अल्लाह ताला रिस्क देने वाला है। बाकी आप जितनी मेहनत करेंगे उससे भी डबल आपको मजदूरी मिलेगी माशाल्लाह। बकरे देखें मेरा भाई, खूबसूरती और ज़बरदस्त क्वालिटी, प्रिंट और हाइट लेंथ लंबाई, ऐसी चीज़ें माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ें कहीं नहीं मिलनी मेरा भाई। सजावल गोट फार्म पे ये मेरा भी मौजूद है। जल्दी करें, मेरा नंबर लिख लें 0336 80 56 786 और भाइयों का नंबर भी लिख लें 0316 74 78 083 और 0332 725 18 17 नंबर हमारे और भी दिए हुए हैं। इन नंबरों पर रब्ता करके आप पूरे पाकिस्तान में ये बकरे कार्गो भी करवा सकते हैं। 40 बकरा टोटल माशाल्लाह मौजूद है मेरा भाई। दिल खोल के लाइक शेयर और कमेंट्स करते रहें, हर रोज़ की अच्छी वीडियो देखते रहें अल्हम्दुलिल्लाह। दिल खोल के लाइक शेयर, अगर वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें ताकि उनको भी शौक़ हो, बकरियाँ पालें। अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नत नबी भी बरकत वाला काम है और इस तरह का बिज़नेस करें, अल्हम्दुलिल्लाह आपके रोज़ी मिले और बरकत भी हो माशाल्लाह। बहुत अच्छे बकरे हैं माशाल्लाह, बिल्कुल जायज़ प्राइस मेरा भाई लगा दिया है। 18,500 में लाड़ का सौदा है माशाल्लाह।